ये जो एक्टिवा की पुली असेंबली है इसमें प्ले है, और ये जो न्यू पुली असेंबली है इसमें बिल्कुल भी प्ले नहीं है। ये स्कूटी हमारे पास दूसरे गैराज से आई है। इसके क्लच वाले एरिया से साउंड आ रहा था, तो किसी मैकेनिक ने इसके गियर बॉक्स खोल के इसकी बेरिंग चेंज की, लेकिन फिर भी वो साउंड गया नहीं। अभी ये गाड़ी हमारे गैराज पे आई है, तो हमने इसका क्लच एरिया खोला और इसकी पुली को चेक किया तो उसमें काफ़ी प्ले था। तो अब हम इसमें न्यू पुली लगाते हैं और चेक करते हैं कि इसका साउंड जाता है या नहीं। न्यू पुली में बिल्कुल भी प्ले नहीं दिख रहा होगा आपको। तो जब कभी आपके गैराज पे भी स्कूटी ऐसी प्रॉब्लम लेके आए, क्लच साइड से साउंड आए, तो एक बार आप भी पुली खोल के उसको चेक करिए कहीं उसमें प्ले तो नहीं। बाद इसका साउंड चेक करिए, बिल्कुल भी साउंड नहीं है, साउंड जा चुका है।